हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने लावा ब्लेज 2 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की आवाज़ नहीं आती है ना, तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको करना क्या है। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। ठीक है, मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। ठीक है, आपकी स्क्रीन के सामने ये वाला पेज ओपन होगा छोटा सा, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब देखिए दोस्तों, आपको ये भी ध्यान रखना है कि आपका मोबाइल फोन का ब्लूटूथ अगर किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो इससे आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। तो आपको अपने मोबाइल फोन के ब्लूटूथ को बंद रखना है। ठीक है, और ये भी आपको चेक करना है, आपका मोबाइल फोन अगर एयरप्लेन आपके मोबाइल फोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू होगा ना, तो इससे अभी आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। तो आपको इसे भी आपको बंद रखना है। ठीक है, और ये भी आपको चेक करना है, अगर आपका मोबाइल फोन साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो आपको अपने फोन से साइलेंट मोड से हटा देना है। ठीक है ना, तो ये जो मैंने आपको तीन सेटिंग बताई है, इन तीनों में से अगर आपकी कोई भी सेटिंग चालू रहेगी ना, तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती। तो इन तीनों सेटिंग्स को आपको बंद रखना है। आपको इन तीनों सेटिंग्स को तभी चालू करना है जब आप इनका इस्तेमाल करते हैं, अदरवाइज फालतू के समय आपको इन्हें बंद रखना है। ठीक है, अब देखिए दोस्तों, अगला प्रोसेस आपको ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फोन का ना सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आता है तो कभी कभार जो हमें पता नहीं लग पाता है। तो मोबाइल फोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ प्रॉब्लम्स आने लगती हैं। तो आपके फोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए, इसके लिए आपको ना सबसे पहले तो मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। ठीक है, इसके बाद आपको जो है मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। ठीक है, सेटिंग पेज ओपन करेंगे, इसमें आपको सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड ये सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। तो आपको जो है ना इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों, अगला काम ये करना है, देखिए आपके फोन का जो स्पीकर होता है ना, उसे आपको जो है हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि मोबाइल फोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण भी मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो आपको अपने मोबाइल फोन के स्पीकर को ना हल्के हाथों से साफ करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अब दोस्तों, इसके बाद आपको सबसे आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। ठीक है, देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं ना कोई भी, तब आपको फोन को रीसेट करना है। अदरवाइज फोन को रीसेट करने की जरूरत नहीं है। फोन को रीसेट करने के लिए आप फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज ओपन करेंगे ना, इसमें आपको जो है सबसे नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही फोन को रीसेट करना है। ठीक है, इस वीडियो में मैंने आपको जितने प्रोसेस आपको बताए सारे आपको यूज करने हैं, तो इससे आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, वहां पर आपको चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।